हेलो एवरीबॉडी, मैं हूँ ऋचा सिन्हा एक भी आरन और मैं आज आपको बच्चों की फेवरेट चिकन बॉल चीज़ रेसिपी बताऊंगी। चिकन चीज़ बॉल की रेसिपी बताऊंगी जो कि बच्चे बहुत पसंद करते हैं। और मैं ये रेसिपी तब बनाती हूँ जब मेरे घर में चिकन आता है और उसमें कुछ पीसेस ऐसे होते हैं जो बच्चे नहीं खाते, खाना पसंद नहीं करते हैं, तो फिर मैं उनका जो है वो चिकन चीज़ बॉल बना देती हूँ और बच्चे फिर उसको फटाफट से ख़त्म कर देते हैं। तो ये आपके लिए एक टिप है, आप भी इसको ट्राई करिए। तो चलिए, मैंने जो है वो ऐसे इसको मिक्सर ग्राइंडर में जो है कीमा बना लिया है चिकन का, और इसके साथ साथ मैंने लिया है चीज़ बॉल है तो चीज़ ज़रूर लेंगे। उसके साथ मैंने लिया है फाइनली चॉप अनियंस, लाल मिर्च पाउडर, आप ग्रीन चिली भी ले सकते हैं, स्लाइस करके नमक, ये है पिज़्ज़ा सीजनिंग, ये है कॉर्नफ्लोर, इसके अलावा है ये जिंजर गार्लिक पेस्ट 1 टीस्पून, ये फाइनली चॉप कोरिएंडर लीफ, और ये है ब्रेड क्रम्स। तो चलिए अब शुरू करते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम एक साथ मिक्स कर लेते हैं। चिकन में हम डाल देंगे चीज़ सारे, अब इसमें मैं डाल दूंगी ये अनियंस, इसमें डाल देंगे धनिया के पत्ते, इसमें मैं डाल दूंगी लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा, इसमें मैं डालूंगी नमक स्वादानुसार, और इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट, और इसमें डालेंगे हम पिज़्ज़ा सीजनिंग। ये पिज़्ज़ा सीजनिंग मैं हमेशा रखती हूँ, ये मेरे बहुत काम आता है क्योंकि बच्चों को इसका टेस्ट बहुत पसंद होता है। तो आप जिस भी चीज़ बना रहे हैं, चीज़ वाली कोई रेसिपी बना रहे हैं, आप उसमें डालिए, बहुत अच्छे बनते हैं। अब ये हमने सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स कर ली हैं। अब हम कॉर्नफ्लोर में थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, थोड़ा सा पानी डालेंगे बस। छोटे छोटे से बॉल्स बना लेंगे। मैंने चीज़ को इसी में डाल दिया था, अगर आप चाहें तो चीज़ को इसके बीच में इस तरीके से करके फिल भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसी में कर दिया था, सब चीज़ें एक साथ मिला दी थी, इससे काम थोड़ा जल्दी हो जाता है। अब इसमें मैंने कॉर्नफ्लोर में चिकन बॉल को डिप किया, उसके बाद में इसमें चारों तरफ ब्रेड क्रम्स करूँगी। इससे ये होता है कि इसका आउटर लेयर जो है वो क्रिस्पी हो जाता है, और साथ ही चिकन की जो जूसीनेस है वो अंदर लॉक हो जाती है, और जो चीज़ है वो फ्राइंग पैन में चिपकता नहीं है। तो मैंने इस तरीके से बना लिया, मैं इसी तरीके से सारे बना लेती हूँ। इस तरीके से बॉल शेप में बनाएंगे, इसको कॉर्नफ्लोर में डिप करेंगे और उसके बाद इसको ब्रेड क्रम्ब में रोल कर देंगे ताकि इसके चारों तरफ ब्रेड क्रम्ब अच्छे से चिपक जाए। ये देखिए, ये हो गया। ये देखिए, ये सारे बॉल्स बना लिए हैं मैंने। अब हम इनको फ्राई करेंगे। एक बात मैं जो बताना भूल गई थी, मैंने ब्राउन ब्रेड क्रम्स यूज़ किया है, आप चाहें तो वाइट भी कर सकते हैं। ये मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ, ब्राउन ब्रेड ज़्यादा हेल्दी होता है, इसलिए मैं हमेशा ब्राउन ब्रेड ही यूज़ करती हूँ। आप चाहें तो वाइट वाले भी कर सकते हैं। तो चलिए अब इसको फ्राई कर लेते हैं। ये हम चीज़ बॉल्स को फ्राई कर रहे हैं, इसको उलट के दोनों तरफ से
अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, ये मैंने फ्राई कर लिया और बहुत अच्छे बन के तैयार हुए हैं और ये बहुत टेस्टी लगते हैं। स्नैकिंग के लिए आप बनाइए इसको, आप कभी भी बना सकते हैं, बहुत टेस्टी होते हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिए और मुझे उम्मीद है कि आपके घर में आपके बच्चों को और सभी को बहुत पसंद आएगी। और आप इसको बनाइए और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर